Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. Alhamdulillah wahda was salatu was salamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. شهر رمضان الذي انزل فيه القران عن سلمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد اضلكم شهر عظيم وهو شهر المواصات وهو شهر الصبر من تقرب فيه بخصله كان كمن ادى فريضه فيما سوا ومن ادى فيه فريضه كان كمن ادى 70 فريضه فيما سوا رواه الامام الهمام ابن حبان في مسنده صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الامي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز دوستو رمضان المبارک صرف ایک جمعے سے بعد میں شروع ہو رہا ہے چند ہی دن رہ گئے ہیں شاید شعبان کا ہم ایک جمعہ پڑھیں اور اس کے بعد رمضان المبارک کی ابتدا ہو جائے میں آج کے جمعہ میں آپ کی خدمت میں چند وہ باتیں عرض کروں گا جس سے ہمیں رمضان المبارک کی تیاری میں فائدہ ملے گا یہ بات یاد رکھیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کی باقاعدہ تیاری ایک دو مہینے پہلے سے شروع فرما لیتے تھے حدیث پاک میں ہے کہ جب اللہ کے رسول رجب کا چاند دیکھتے تو ماہ رجب میں ارشاد فرماتے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان میرے مولا شعبان اور رجب میں برکت عطا فرما ایسی برکت کہ ہم اس برکت کو لے کر رمضان تک پہنچ جائیں آپ علیہ السلام کی یہ دعا کا معمول تھا پھر حدیث پاک میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے پہلے 15 دنوں میں کثرت سے روزے رکھتے تھے اماں جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ رمضان المبارک کے علاوہ اگر کسی مہینے میں مسلسل میں نے روزے رکھتے حضور کو دیکھا ہے وہ تو شعبان کا پہلا حصہ ہے شعبان کے 15 دنوں کے بعد حضور پاک علیہ السلام نے عام طور پہ روزہ رکھنے سے منع فرمایا کہ اس میں کمزوری آ جائے گی پھر رمضان کی کما حق کو ہو تیاری نہیں ہو سکے گی لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ رمضان کے ابتدا سے پہلے روزے حرام ہو جاتے ہیں حرام نہیں ہے یہ صحت کو شفقت کو طبیعت کو دیکھ کے اللہ کے رسول نے منع فرمایا تھا کسی بندے کا معمول مسلسل روزے کا ہو نا تو اس کو کوئی منع نہیں ہے پھر شعبان کے مہینے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ وعظ فرماتے صحابہ کرام کو جمع فرماتے شعبان کے آخر میں اور پھر رمضان کے فضائل بتاتے رمضان کے مسائل بتاتے رمضان المبارک میں کس کس کی بخشش ہونی ہے اس کا ذکر فرماتے اور کون بد نصیب رمضان جیسے مہینے میں بھی اللہ سے مغفرت نہیں پا سکتا اس کی نشاندہی فرماتے گناہوں سے توبہ کی بات فرماتے اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کی ابتدا فرماتے تھے تو آج ہم حضور پاک کے دور سے 1400 سال دور ہو چکے ہیں تو طبیعتوں میں بھی فرق آ گیا ہے اور نیتوں میں بھی فرق آ گیا ہے تو باقاعدہ سمجھانا بتانا پڑتا ہے عام بندوں کو تو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ابھی شعبان ہے یقین مانے ہم نے بزرگوں کو دیکھا ہے میں اپنے والد محترم رحمہ اللہ کی بات کروں نا تو رمضان سے پہلے مہینوں میں بھی ہمیں رمضان کا ماحول گھر میں ملتا تھا ہم اپنے بزرگوں کو دیکھیں نا آپ حضرات بھی اگر گھر میں اپنے بزرگوں کے معمولات پر غور کریں تو ایسے ہی نظر آتا ہے کہ وہ رمضان المبارک کی باقاعدہ ترتیب رکھتے اس کے بارے میں غور و فکر رکھتے بچوں کو سمجھاتے روزے کے مسائل بتاتے اگرچہ بچوں نے روزے نہیں رکھنا لیکن انہیں سمجھاتے سحری کیا ہوتی ہے افطاری کیا ہوتی ہے یہ ایک مائنڈ سیٹ دینا ہوتا تھا آج ہم اس سے بہت دور ہو گئے ہیں تو میں اس حوالے سے چند چیزیں میں نے نوٹ کی تو میں نے کہا میں آپ کی خدمت میں دو چار باتیں عرض کروں جس سے بڑوں کو بھی فائدہ ہو اور چھوٹوں کو بھی فائدہ ہو رمضان المبارک میں ہم کوشش کریں کہ ایسی ترتیب طے کر لیں جس میں ہمارا وقت ضائع نہ ہو وقت ضائع ہونے کا مطلب کیا ہے جسے ہم کہتے ہیں نا میں ٹائم پاس کر رہا تھا وہ ٹائم فیل ہو رہا ہوتا ہے ہم سمجھتے ہیں ٹائم پاسنگ ہے وہ ٹائم پاسنگ نہیں ہے شریعت میں ٹائم پاس اسے کہتے ہیں جو اللہ کے لیے لگ جائے
अल्लाह की रज़ा के लग जाए, इबादत में लग जाए, रियाजत में लग जाए, रब को राज़ी करने में लग जाए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद पाक पे लग जाए, दीनी बात में लग जाए, तो ये जो चीज़ है ना, ये है वक़्त का पास करना। और हमारे यहाँ वक़्त का पास करना क्या है, खाम खास से घूमते रहो, सारी सराय की चादर कूदते थे पैर भनी रहो, इसका मतलब यही होता है ना, फजूल काम बंदा इधर उधर रोड मास्टरिंग करता फिरे, तो ये टाइम पासिंग नहीं है। हमें पहला काम ये करना चाहिए कि हम निज़ामुल औकात बना लें कि हमारा वक़्त कम से कम ज़ाया हो या ज़ाया ही ना हो। जो वक़्त हमें मिले ना फारिग वक़्त में, हम उसमें अपनी तस्बीहात की तरतीब तय कर लें, रोज़ाना के बुनियाद पर दुरूद शरीफ तय कर लें, तिलावत तय कर लें, बाकी मामला ये मैं आगे चल के अर्ज़ करता हूँ। तो बुनियादी बात सबसे पहले हम तय करें कि हमारा वक़्त ज़ाया नहीं होना चाहिए। नंबर दो, ये जो 11 महीने हमने शैतान के साथ यारी रख के इंटरनेट को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी में इस्तेमाल किया है ना, तो कम अज़ कम इस महीने में हमें इस इंटरनेट को बंद कर लेना चाहिए। नेट चलाना भी है ना, तो दीन पे चलाएं, दीनी बयानात सुने फिर तो ठीक है, लेकिन सुने दीनी बयानात उनके नहीं जो रमज़ान ट्रांसमिशन के नाम पर रमज़ानुल मुबारक में तो सूफ़ी बन के तरगीब देने आ जाते हैं और 11 महीने उनका काम गुलूकारी होता है, उनके नहीं, उनने आपके रमज़ान को ख़राब करना। मैं उन गुलकारों को जानता हूँ जिन्होंने रमज़ान ट्रांसमिशन के नाम पे बैठ के शाम में मौसीकी शुरू की, तो एक सुनने वाले में से किसी ने पर्ची भेजी कि जनाब एंकर साहब रमज़ान मुबारक है, आप थोड़ा गुजारा करें, आप तो यहाँ मखलूत माहौल में मौसीकी चला रहे हैं। उसने जवाब दिया, उसने कहा वाह किसने कहा रमज़ान है, शाम के बाद रमज़ान ख़त्म हो जाते हैं, तभी तो हम खा पी रहे हैं। उस बेचारे को रोज़े और रमज़ान का फ़र्क ही समझ नहीं आता, ओ भाई रोज़ा ख़त्म हुआ है, रमज़ान ख़त्म नहीं हुआ। तो ऐसे बंदे और ऐसी अदाकाराएँ जिनके जिस्मानी मामलात से भी दुनिया वाकिफ़ है, वो हमारे रूहानी मामलात पर बहस करने आ जाती हैं और हमें समझाती हैं कि आपने रोज़ा ऐसा रखना है और ऐसा। बाबा दीन इतना लावारिस भी नहीं हुआ, दीन इतना भी लावारिस नहीं है कि ऐरा गैरा मुंह उठाकर आए और वो बातें सुनाना शुरू कर दे। आप ख़ुद भी बचें और अपने घरों में जाकर ये बात समझाएं कि खुदारा ऐसे माहौल में इन जैसों से न पूछो। अगर कोई बात पूछनी समझनी है अपने मोहल्ले के इमाम मस्जिद से पूछ लें, अपने मौली साहब से जाकर पूछ लें। जैसे बंदे का फैमिली डॉक्टर होता है, ऐसे फैमिली मुफ्ती भी तो होना चाहिए, फैमिली आलम भी तो होना चाहिए, जिससे बंदा जाकर अपने घरेलू मसाइल डिस्कस करे और उससे उनके शरी मामलात पूछे, तो आप उनसे पूछ लें। वायरस के दिनों में डॉक्टर से दूर रहना अगर ये जान लेवा है, तो गुनाहों के माहौल में ईमान वालों से दूर रहना ये ईमान लेवा भी तो साबित हो सकता है ना। तो हम जान लेवा मर्ज से बचते हैं, ईमान लेवा मर्ज को सीने से लगाते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंटरनेट भी बंद करें और ये टीवी के मखलूत माहौल और ये गाने और ये फहाशी और ये गलत चीज़ें शेयर करना, इनसे भी रमज़ान मुबारक में खुदारा हमें इज्तनाब करना चाहिए। और इसके साथ आम तौर पे जो हमारी मसरूफियात रहती हैं, मैं इस टाइम इन दोस्तों में बैठता हूँ, इस टाइम मैं जॉगिंग के लिए जाता हूँ, ये टाइम मेरे वॉक का है, ये टाइम मेरा फलां है, इस टाइम में हम घूमते फिरते हैं, इस टाइम हम खाना आके घर आ जाते हैं, ऐसी मसरूफियात को हम तर्क कर दें तो बेहतर है। रमज़ान मुबारक में ऐसी मसरूफियात नहीं होनी चाहिए कि जी मेरा ये काम है, मामूलात से हट कर काम करें। क्यों? रमज़ान हमने कीमती बनाना है। हम रमज़ान में भी वही दगड़ दगड़ चलाते रहे जो पूरे 11 महीने चलाई है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स पर रमज़ान मुबारक का महीना गुजरे और वो गिड़गिड़ाकर माफ़ी मांगकर अल्लाह पाक को अपने से राज़ी न कर सके, फरमाया इसकी बख्शिश नहीं होनी, इससे बड़ा बदनसीब इस धरती पर कोई नहीं है। तो रमज़ान तो हमारे नेकियों का सीज़न है, तो इसीलिए हमें अपनी मामूलात की मसरूफियात जो है ना उससे बचाना चाहिए। बाकी दफ्तर टाइम आप ऑफिस टाइम जाते हैं आप जाएं, लेकिन उसके बाद जो हमारी वहाँ की जो फ्रेशमेंट की तरतीबें वो तो नहीं होनी, रोज़े का हया है तो हमारे पास कुरान करीम या मोबाइल में होना चाहिए या मुसहफ जेब में होना चाहिए। एक बंदा मुझे कहने लगा मौलाना मैं मोबाइल में कुरान करीम कैसे रखूँ, इसमें तो गाने बजाने फिल्म ड्रामे ये चीज़ें होती हैं। मैंने कहा फिर एक काम करोगे, कहते जी हाँ। मैंने कहा गुनाह छोड़ दो, चुप। मैंने कहा कुरान करीम मोबाइल में रखने पे तुझे हया आती है तो गुनाह छोड़ दे। ओ खुदा के बंदे रमज़ान मुबारक में आपको मोबाइल कुरान करीम में डाउनलोड कर लेना चाहिए कि ऑफिस टाइम में मैं फारग बैठूँ मैं सूरत यासीन पढ़ लूँ, इस टाइम में बैठो को एक दो रकू पढ़ लूँ, थोड़ी सी तिलावत कर लूँ।
अगर फारग वक्त मिलता है, नहीं तो आप अपना वक्त वहीं बताएं जो आपके ऑफिस टाइम का है। मैं उसमें खींचना नहीं चाह रहा वक्त, लेकिन मैं बताना चाह रहा हूँ कि आम हालात से हट के हमें रमज़ान मुबारक की यह तरतीब रखनी चाहिए। तो ये होगा तो मसरूफियात की कमी हमारी बनेगी। अच्छा, इसके साथ क़यामुल लैल की आदत बनाएं। क़यामुल लैल क्या है? तरावी और चीज़ है, क़यामुल लैल और है। तरावी कहते हैं वो तरावी जो इशा की नमाज के बाद हम पढ़ लेते हैं। क़यामुल लैल तहज्जुद को कहते हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामुल लैल 12 महीने पढ़ते थे, तहज्जुद होती थी। ये 8 रकातें तहज्जुद की अलहदा होती, 20 रकात तरावी की अलहदा होती। इससे आप अंदाज़ा लगाएं, सुबह बंदा जल्दी उठे, कम अज़ कम यार 2, 4, 8 ना भी पढ़ सके, 8 ज़्यादा से ज़्यादा है, 2 रकात तो आप पढ़ लें तहज्जुद की। आम हालात में तहज्जुद में 3 ऐलान होते हैं। है कोई परेशान हाल, मुझसे परेशानी शेयर करे, मैं उसकी परेशानी को ख़त्म कर दूँ, ये अल्लाह ऐलान करते हैं। है कोई रिज्क मांगने वाला, हल मिन मुस्तरज़िकिन फअज़रकु लहू, मैं उसको रिज्क दूँ। हल मिन मुस्तग़फ़िरिन, कोई गुनाहों से परेशान हो के हाथ उठा कर मुझसे मांगने वाला है, माफ़ी मांगे, मैं उसकी माफ़ी कबूल करके उसके लिए जहन्नम को हराम और जन्नत का वाजिब होना लिख दूँ। ये ऐलान हो रहा होता है तहज्जुद में, और रमज़ान मुबारक की 24 घंटे तहज्जुद का ऐलान है। तो जब रमज़ान के 24 घंटे वो ऐलान तहज्जुद वाला होगा तो रमज़ान की तहज्जुद का वक़्त कितना ज़्यादा बाबरकत होगा। तो हमें तहज्जुद का भी अहतमाम होना चाहिए। आजकल बंदा शहरी में उठता उस वक्त है जल्ले अल्लाह हमें इनू गिलास पानी देते, इनू चाह, तीनू बिस्कट, तीनू ये हमारे हाल होते हैं, तो उस वक्त किसने पढ़ने डू नफल तो कहें पढ़ने तहज्जुद। तो हमें ये मसरूफियात दिन की हम तब्दील करेंगे ना तो उस वक्त मांगने का वक्त मिलेगा, यकीन माने। थोड़ा सा जल्दी उठे ना, आपने खा पी के 2 रकात पढ़नी, आप सज्जे में जाएंगे तो खाना ऊपर नीचे उंडेल मुंडेल हो जाएगा, फिर बंदे को सारी दीवार डिकार आंधर आसन थे, उल्टी आंधर आसन। हमें थोड़ा सा टाइम निकालना चाहिए, और क़यामुल लैल की तरतीब घर में मर्द औरत सब हज़रात रखें, अपने बच्चों तक को तरगीब दें। और तरगीब कैसे दें? आप तो पीऊ कंबल पा के सोता पिए, पुत्र उठी उठी तहज्जुद पढ़, यूँ नहीं पढ़ेगा। आप पढ़ेंगे उठ के, वो पूछेगा अबू अभी तो अजानें नहीं हुई, आप कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं? तो आप उसे जब बताएंगे उसको तरगीब हो जाएगी। छोटों को तरगीब बंदा अपने अमल से देता है। ये आज की बात आपको करूँ, मेरी बेटी छोटी बेटी है, मुझे कह रही, मैंने उसे कहा कि बेटा जुकाम लगेगा जूती पहन ले। अब मैं अपनी तरफ से तो अक्लमंद बन के उसे सही कहा ना, तो उसने मुझे कहा अबू अभी जब वो आप बाहर फलां काम के लिए गए ना सहन में, तो उस वक्त तो आपने चप्पल नहीं पहने थे। मैंने कहा ओहो मैं भूल गया था, मैं जल्दी में था, मैंने चप्पल छोड़ के सहन में काम के हम वापस आ गए, अभी की बात कर रहा हूँ। बच्चे इतना नोट करते हैं, तो मैं कैसे उसे कहूँगा जूती पहना कर, जी पी उतर तो नहीं पाते, तो बात तो उसकी ठीक है ना जो नहीं पहने। तो जब मैं बच्चे कहूँगा भी तू नमाज पढ़, तो मैं सवेर ताड़ के आंगरा पियाँ तो मैं कुछ कह नमाज पढ़नी है, किसी ने नहीं पढ़नी, ना बच्चे ने पढ़नी है ना बच्ची ने पढ़नी है। इसीलिए माँ बाप औलाद के लिए रोल मॉडल है। तो हमें क़यामुल लैल की आदत खुद भी रखनी चाहिए और अपनी औलाद को भी तरगीब देनी चाहिए। और इसके साथ मेन चीज़ कुरान करीम की तिलावत का मामूल आम दिनों से हट के इसमें ज़्यादा हो। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की तरतीब होती थी, हुज़ूर अलैहिस्सलाम कुरान करीम का दौर फरमाते थे, सहाबा कराम से भी कुरान सुनते सुनाते, और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाज़िल होकर अल्लाह के रसूल को सुनाते और सुनते थे। ये रमज़ान मुबारक में कुरान करीम के दौर, मैंने अपने वालिद मोहतरम हज़रत मौलाना महमूदुल हसन कुरैशी रहमतुल्लाह और हज़रत मौलाना अहमद शुएब दामत बरकातुहुम अली, अल्लाह उनकी सेहत में बरकत अता फरमाए, हमारी डी ए खान की निशानी है उलमा की, इन दोनों को अपने बचपन में देखा है कि ये कुरान करीम के तफसीर का दौर भी करते थे। एक पारा इसने कुरान करीम तर्जमा और तफसीर से पढ़ा, फिर उनने पढ़ा, फिर वो पढ़ते, यूँ ख़त्म होता है इनका। मैंने खुद देखा है अपने छोटी उम्र में, वालिद साहब के साथ मैं वहाँ जाता था, मुझे बताएं वो लोग तफसीर के साथ और तर्जमे के साथ दो उलमा बैठ के ख़त्म कर रहे हैं। असा भावें हाल है, कुरान दी आयत ही नहीं पढ़ते, हमने तो खाली अल्फाज ही नहीं पढ़ने, मतन ही नहीं पढ़ना, आयतें भी नहीं पढ़नी। तो हमें तिलावत कुरान का मामूल होना चाहिए, फारग वक्त में कुरान करीम पढ़ने की आदत रमज़ान में डालेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी यही आदत पूरे साल शुमार करा देंगे। तो हमें कुरान करीम साथ रखना चाहिए, मुसहफ़ की शक्ल में रखें आपकी मर्ज़ी, मोबाइल में डाउनलोड करके रखें आपकी मर्ज़ी, हमें कुरान करीम को साथ तिलावत में आधा सफ़ा पढ़ना हो ना देख के पढ़ लो, जो इसकी बरकत आपको मिलेंगी ना आप ख़ुद अपनी ज़िंदगी में महसूस करेंगे कि कुरान करीम खोल के देख के पढ़ने की कितनी अच्छी आदत है और कितना अच्छा इसकी बरकत बंदे को नसीब होती हैं। और ये तमाम कामों का एक हमें
टेबल बना लेना चाहिए, जैसे कहते हैं निज़ामुल औक़ात, टाइम टेबल, ये बना लेना, ये लिख लेना चाहिए तो ज़्यादा बेहतर है। हम माइंडसेट में तय करेंगे इंसान निस्यान से निकले, भूल जाएं, एक दीवार भूल गए तो बबल सारा यंदो गंदो, हमें ये लिख कर लगा लेना चाहिए। जहाँ देखें ना वक्त की एहसास की मामलात और तरजीहात होती है ना, वहाँ निज़ामुल औक़ात लिखा होता है। स्कूल में टाइम टेबल लिखा है, ऑफिस में लिखा हुआ है, ऐसा निकम में सिर्फ घर दें ऐसा नहीं लिखो, हमें आम हालात में भी लिखना चाहिए। आम हालात में मैं अपने पास डायरी रखता हूँ, मुझे कोई काम करना होता है ना, मैं इस दिन में ये काम करना है, ये अलग कसम मेरा यूँ लिस्ट लिखी हुई होती है, ये करना है, ये करना है, ये करना है, ये मैं अपने घर में समझाता हूँ तो बाकायदा ये लिख कर रखे, फिर बंदे को याद रहते। जो लिख के रखना है ना, वो हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान मैंने पढ़ा है कि अल इल्म क़ैदुन, अल इल्म सैदुन वल किताबतु क़ैदुन, का किसी चीज़ की मालूमात ये शिकार है और इसको शिकार करना लिख के रख देना है, आपने अपना शिकार वसूल कर लिया है तो फिर बंदे को याद रहता है। चीज़ें लिख के रखें तो निज़ामुल औक़ात, टाइम टेबल की तरतीब ये रमज़ान में लिख के हमें लगा लेनी चाहिए, दो चार दिन पहले हमने ये करना है तो फिर हमारे लिए आसानी रहेगी। नफली इबादत का अहतमाम भी इसी महीने में होना चाहिए। क्यों? नफल आम दिनों में पढ़ो तो नफल है। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन तकर्रब फीही बिखसलतिन कान कमन अद्दा फरीज़तन फीमा सिवा, इसकी नफल बाकी महीनों के फ़र्ज़ पढ़ने के बराबर है। तो हमें नवाफिल, नवाफिल में तस्बीहात भी हैं, नवाफिल में तिलावत भी है, नवाफिल में ज़िक्र अज़कार भी है, नवाफिल में नफली नमाज भी है, ये सारी चीज़ों की तरतीब होनी चाहिए। नवाफिल का पूरा हमारे पास एक पूरे का पूरा एक डेटा होना चाहिए। क्यों? कल क़यामत के अंदर अल्लाह के दरबार में हदीस पाक में एक शख्स को लाया जाएगा जिसके फ़र्ज़ बहुत अच्छे निकलेंगे लेकिन फ़र्ज़ों में कमी हो जाएगी, तो उसकी कमी को अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये नवाफिल से पूरा किया जाएगा। आप मुझे बताएं हमारे फ़र्ज़ कहाँ कामिल हैं, हमारे वाजिब कहाँ कामिल हैं, हमारी बाकी इबादात कहाँ कामिलियत में है, कमी बेशी रह ही जाती है बंदे की, अक्सर तौर पे रह जाती है। ये नमाज में भूलने की आदत है, लोग कहते हैं जी हम नमाज में भूल गए। भूलते क्यों हैं? जब हम इधर उधर की बातें सुनेंगे तो भूलेंगे इसे। एक बंदा उस दिन मुझे कहने लगा, अक्लमंद आदमी है, कहते हैं हजरत मुझे जोहर के फ़र्ज 10 पढ़ने पड़े। मैंने कहा 10 क्यों पढ़े? वजह, कहते हजरत दो रकात पर सलाम फेर दिया, उठ के जा रहा था, फिर मैंने कहा ओहो 10 पढ़े, फिर मैं दोबारा आया हूँ, फिर 4 पढ़े, उस पर गलती हो गई। तो अब मुझे समझ नहीं आता था सज्दा साफ करूं या क्या करूं, तो मैंने वो नमाज तोड़ दी चौथी रकात में। 2 और 4 कितने हो गए? 6। उसके बाद किसी मौलवी साहब से पूछ पाछ के फिर मैंने पढ़ा तो 4 पढ़े, तो जोहर के मुझे 10 फर्ज पढ़ने पड़े। मालूमात होते नहीं है तो हमारे अंदर कमी तो रह जाती है, ये कमी हमारी नवाफिल से पूरी होगी। तो ये नवाफिल का अहतमाम, और इसके साथ अशियाए ज़रूरत के लिए जो हम खरीदो फरोख्त के लिए बाजार जाते हैं, मोटे मोटे सौदे रमज़ान से पहले लेकर रखते हैं ताकि रमज़ान में बाज़ार जाएंगे, धूप होगी, गर्मी होगी, रोज़ा वैसे लग जाएगा, कल तो रोज़ा रखना को नहीं, अम्मा मैं तो एक दीवार पहले सौदे गिरन गया, हम आज नहीं भी रखेंगे मेरे को, तो ये बहाने हमें लगाने पड़ेंगे। इससे बेहतर है हम ये जो सौदा सेल्फ है, ये हम शैले पहले लेकर रख दें। हाँ, कोई छोटी मोटी चीज़ हो, कोई हो वो हो तो चलो उसके लिए बंदा बाज़ार जाए, इन दिनों में कम से कम जाए ताकि बदनजरी भी से भी बंदा बच जाए, बाकी गुनाहों से बच जाए। हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे अल्लाह ने मुझे फरमाया है कि जिन जगहों से मैं नफरत करता हूँ उनमें सबसे पहले बाजार है, और जिन जगहों से मुझे मोहब्बत है उनमें सबसे पहले मस्जिद है। अहब्बुल बिलादि इलल्लाहि मसाजिदुहा व अबग़ज़ुल बिलादि इलल्लाहि अस्वाकुहा, यह हदीस पाक। तो हम बाजार में वक्त बिताना अपना समझते हैं, बाजार में बैठा था टाइम पास हो गया ना मेरे भाई, टाइम फेल हो गया। पास चीज़ वो है जो अल्लाह के रास्ते में लग जाए, तो इसीलिए पहले खरीद के रख देनी चाहिए। और इसके साथ मस्जिद में ठहरने की आदत बनाएं। अल मुमिनु फिल मस्जिद कसमक फिल मा वल मुनाफिक फिल मस्जिद कत्तैर फिल कफस, फरमाया जैसे एक परिंदे को पकड़ के आप पिंजरे में रख दें, वो उड़ता है, फड़फड़ाता है, भागता है मैं यहां से निकलूं, फरमाया जिस बंदे की मस्जिद में हालत यह हो वह बंदा मुनाफिक है। और अल मुमिनु फिल मस्जिद कसमक फिल मा, और पानी में मछली चाहती है कि मैं हमेशा रहूं, का मुमिन ऐसे चाहता है कि मेरा वक्त ज्यादा से ज्यादा मस्जिद में गुजरे। तो मस्जिद में ज्यादा औकात गुजारना, इसके लिए निज़ाम बनाना, रमज़ान बहुत अच्छा महीना है। अजान हमें मस्जिद में आकर मिले, या अजान मिले और दौड़ के आए। आम दिनों में अगर अजान के बाद थोड़ी सुस्ती हो जाती थी, हमें रमज़ान में ये नहीं होना चाहिए।
अगर हम मसाजिद में आने का यूँ मामूल इस महीने में बना लेना, बाकी महीने अल्लाह पाक हमारे इस बिल्कुल सही गुजार देंगे। क्यों? ये फितरत है कि रमज़ान जैसे गुजरेगा बाकी साल वैसे गुजरेगा। ये लिल्लाहियत से, तकवे से, पढ़ पढ़ के अल्लाह की इबादत से गुजरा तो वो भी ऐसे, और अगर ये गफलत से गुजरा तो अल्लाह ना करा रमज़ान मुबारक के बाद पूरा साल भी गफलत से गुजरेगा। तो इसलिए बेहतर है कि हमें इसके अंदर मामलात ठीक रखते हुए ये चीज़ भी ज़्यादा होनी चाहिए कि हम मस्जिद में ठहरने का, मस्जिद में बैठने का माहौल बना। मस्जिद फरिश्तों का माहौल है। हम लोग समझते मैं को तो एक फरिश्ते थे ख्वाब ज़्यारत थे, ये मैं खुश थी गई ख्वाब में फरिश्ते की ज़्यारत तो बंदा खुश हो जाता है। तो मस्जिद के माहौल में आप बैठे, हदीस पाक में नहीं है कि आपने कच्चा प्याज खा लिया तो फ़ौरन मस्जिद ना आओ? क्यों? इस प्याज की बू से फरिश्ते को तकलीफ होती है। तो इसका माना इतना फरिश्तों का माहौल है ना, तो मसाजिद तो फरिश्तों के माहौल की जगह है, तो हमें इधर बैठने की आदत बनानी चाहिए और फिर खुद को हम देखें कि हमें मस्जिद में कितना सुकून मिलता है। तो मोमिन होना या ना होना, अल्लाह हर मुसलमान को मोमिन रखे, हमें खुद भी एहसास हो जाएगा कि हम कितने पानी में कितने भी साउथी थे जाको समझ आवे नहीं है। मस्जिद बावन की तरतीब के दो बातें हैं, ज़रा जहन में रखें। एक है सदका करने की आदत, एक है बच्चों के हाथों सदका देने की आदत। ये दो आदत हमें अपनानी चाहिए। जिनकी औलाद नहीं है चलो वो तो सदका खुद अपने हाथ से दें। कहते हैं इससे उम्र में बरकत आती है, इससे रिज्क में बरकत आती है, इसमें सेहत में बरकत आती है जब बंदा अपने हाथ से देता है। और अपने छोटे बच्चे हैं ना आपकी, आपकी औलाद है, उनको आदत दें वो अपने हाथ से लें और बच्चे जाकर फ़कीर को, किसी यतीम को, किसी मुस्तहिक को जाकर दे दें। पेशावर गदागरों की बात नहीं कर रहा, मुस्तहिक की बात कर रहा हूँ। तो मुस्तहिकीन तक जाकर हमें देना चाहिए। तो अपने बच्चों को आदत डालें। अगर आप अपनी औलाद को आदत डालेंगे कल पूरी ज़िंदगी जब तक वो सदकात देते रहेंगे, अगर हम इस दुनिया में न भी रहे तो नामे अमाल कब्र में हमारा ये खुला रहेगा। मेरे वालिद मोहतरम मुझे कुछ चीज़ देते, कहते इस फ़कीर को दे आओ, मैं गिल्टी फील करता कि ये फ़कीर है, यतीम मिस्कीन है, इसके कपड़े सीधे है नहीं, पसीना है, बंदी गंदी बू है। मैंने अम्मी को आकर एक दो दिन ये कहा कि अब को फ़कीर को देना तो आप खुद दे दिया करो। मुझे कहते तू जा कर दे, मेरा सका लगता है मैं क्यों दूँ उसको। तो वालदा ने भी अबू को कुछ नहीं कहा और वाले से अपने भी इस बात को नहीं छोड़ा, वो ऐसे ही करते रहे। मुझे आज समझ आता है कि हमारे वालद मोहतरम मुझे उसके पसीने की बू के लिए नहीं भेजते थे, वो आदत के लिए भेजते थे। तो इसीलिए अपने बच्चों के हाथों में आप ये तरतीब बनाएं। आप ये बनाएंगे ना यकीन माने बंदे को फ़ायदा होगा। मैं अपने घर वालों को लेके एक डॉक्टर के पास था, तो अभी नंबर में थोड़ा टाइम था तो बाहर हम ठहरे थे, साथ एक दूध वाले की दुकान थी, तो एक कुत्ता बिल्कुल प्यासा बैठा था, वो हाँप रहा था। तो मेरा बेटा मुझे कहने लगा अबू इसको पत्थर मार के भगा दो। मैंने कहा बेटा ऐसे नहीं करते, ये दूध वाले से हम थोड़ा दूध लेते हैं, इसको दूध पिलाएंगे, ये दूध पिएगा तो अल्लाह पाक खुश हो जाएगा। कहते अच्छा, हमने छोटा सा दूध लिया एक पाओ, उसे एक बर्तन में डाल के कुत्ते को पिलाया। वो दिन ये दिन वो कुत्ते को देख के मुझे कहते अगर इसको दूध पिलाएंगे ना तो हमारा अल्लाह हमसे खुश हो जाएगा। ये तरगीब हम अपनी औलाद के लिए यूँ करेंगे ना तो फ़ायदा बन जाएगा। वरना के कुत्ते को तो ऐसा पत्थर मारना सिखाना है, पत्थर मारना पुत्र एक कुत्ता भजा वैसे। नेकी की तरगीब देना सीखे ना, मुस्बत बंदा सोच रखे। तो ऐसे में अपनी औलाद के ज़रिए भी दिलाएं और ख़ुद भी सदका देने की आदत अपनाएं, क्योंकि सदका बलाओं को खा जाता है। सदका बला को कैसे खाता है? जैसे एसी चलने में गर्मी ख़त्म हो जाती है ना कमरे में, ऐसे सदका देने से बंदे की ज़िंदगी में बलाएँ ख़त्म हो जाती हैं। या सदका तो रद्दुल बला है ना, तो सदका तो बलाओं को टालते। अच्छा सदका पता है क्या, हमारे लोग सदके देने की भी नीयत सोचते हैं। वो कहते हैं मौलाना सदका दे रहा हूँ, अतिया नहीं दे रहा, अतिया दे रहा हूँ, खैरात नहीं दे रहा, खैरात दे रहा हूँ, अल्लाह के नाम पे नहीं दे रहा। ये सारी चीज़ें सदकात हैं, वो अतिया हो वो जो भी हो। सदके का माना क्या है? मैं अल्लाह के लिए दे रहा हूँ, ये सदका है। वो जो सदका है ना, जो कहते हैं भाई सैयद पर नहीं लगता या मस्जिद पर नहीं लगता, वो सदका है मन्नत वाला। आप सैयद दोस्त को हदिया दे दें, इसमें कौन सा मसला है? आप क्यों नहीं दे सकते? तो इसलिए ये सदका अच्छा भैया, जो सदका बंदा अल्लाह के लिए देते हैं उसमें मन्नत ना हो, वो खुद भी खा सकता है बाकियों को भी दे सकते हैं। और आपको मज़े की बात सदका देने की समझाऊं, खर्च करने का अफजल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बंदा एक दिरहम अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, किसी को देता है, एक दिरहम बंदा किसी पड़ोसी के ऊपर खर्च करता है, एक दिरहम किसी फ़कीर को देता है, फरमाया एक दिरहम अपनी घरवाली को देता है, फरमाया सबसे ज़्यादा अफसल सवाब इसको अपनी घरवाली को देने पर मिलेगा। आज हम यहाँ नहीं देते, बाहर जाकर वेला देते लाख लाख रुपया बंदा वंडा के आवे, घर देते बंदे को मौत पे मेहंदी। तो ये सबसे अफजल सदका सही मुस्लिम की हदीस से अल्लाह के रसूल ने फरमाया। तो हमें इस पर भी देखना चाहिए, हमें अपने घर पर वसत करनी चाहिए।
हम घर पर, मैं एक जुमला कहता हूँ सुने, आप अपनी बीवी पर वसत करके देखें अल्लाह आप पे खोलता कैसे नहीं है मामलात को। अपनी बीवी को दूसरों का मोहताज बनाते हैं लोग, वो अपनी माँ से मांग रही होती है, अपने वालिद से मांग रही होती है, अपने भाई से मांग रही होती है, कर्जा मांगने के लिए पड़ोसन के पास गई हुई है, अपनी देवरानी से मांग रही होती है। शर्म से डूब मरना चाहिए उस खावंद को जो अपनी बीवी को भी उसके पाँव पर खड़ा नहीं कर सकता। हमें इतना देना चाहिए ताकि वह देने वाली बने। हमें कुछ ऐसा भी उसको देना चाहिए भाई, मैं घर में ना हूं, कोई फकीर औरत आए, कोई मुस्तहिक आए, तो तू इसे इस माल से देती रहा कर। तो हमें दूसरे को इज्जत देकर अपने घर के मामलात को सही रखना चाहिए। तो यूं होना चाहिए, हमें यहां भी रखे, ये ऐसा सदका है जिसपे आपको सवाब भी ज्यादा मिल रहा है, अजर भी मिल रहा है, तो नहींग लगे ना फटकड़ी तो रंग ही चौखा आवे, तो इसमें तो ज्यादा फायदा है। तो इस तरह के सदकात भी आप साथ शामिल रखा करें। इनका मतलब ये नहीं भी सारा दाल कुए गवांडी को कशरी नेवड़ा, उसके लिए भी साथ आप रखेंगे। लेकिन एक रास्ता मैंने आपको जो अच्छा सा हदीस पाक में ये भी आपको साथ दिला दिया, इसके साथ जिक्रुल्लाह की कसरत अपनी जबान में, जिक्रुल्लाह अल्लाह अल्लाह हो, ला इलाहा इल्लल्लाह हो, सुभान अल्लाह हो, अल्हम्दुलिल्लाह हो, अस्तगफिरुल्लाह हो, इसी के साथ दुरूद पाक हो, ये सारा जिक्रुल्लाह है जिससे अल्लाह याद आ जाए, वो सारा जिक्र है दुरूद पाक। बहुत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसरत करो। कसरत किसे कहते हैं? अनलिमिटेड, जो आपकी अनगिनत हो, आपकी गिनती में ना आए। तो हमें ऐसा माहौल रखना चाहिए कसरत के साथ, जितना पढ़ें जितना लगाएं, और खाने की मकदार में कमी कर लेनी चाहिए। ये याद रखें, इन दिनों में हम खाने की मकदार बढ़ा देते हैं। बाबा थोड़ा सा सोचें, हमारे यहाँ हम बंदे की तरतीब क्या है भी, मैं दिन में 10 गिलास पानी पीता हूँ ना 24 घंटे में, लिहाजा आप शहरी है ना, छी तो पीवने पीवने, हम 6 गिलास इकट्ठे पानी के पी लेंगे। भाई हम इंसान हैं, हम ऊँट नहीं हैं, वो ऊँट है जो अपने अंदर पानी सेविंग का पावर रखता है। तो उससे इंशाल्लाह 10 बजे तक छोटे पेशाब में सारे पानी तो फारिग हो सकते, 10 बजे तक बंदे ने वाशरूम अटेंड करके इस पानी से अलहदा हो जाने। हमारे अंदर वो वाटर पम्प नहीं लगा हुआ, सेविंग की टेंकी नहीं है जो ऊँट में है, हमने वही 1-2 गिलास ही पीने हैं, बस बहुत है। ये आप ज़्यादा पानी पिएंगे, इससे आपके जिस्म में ज़्यादा सुस्ती भी आएगी और आप तिलावत में बाकी मामलात में आप आगे नहीं चल सकेंगे। ये जो हम समझते हैं ना कि आगे नहीं पीना लिहाजा पहले से पी लूँ, बाबा अल्लाह चाहते हैं कि तुम्हें प्यास लगे, रब्बुल इज़्ज़त चाहते हैं कि तुम भूखे रहो, हम कहते हैं ना अल्लाह रोज़ा ही रखना है तो दब के खावना है, यूँ नहीं है। हदीस पाक में जब बंदे को भूख लगती है रोजेदार को, और उसके जिस्म से भूख की वजह से एक स्मेल होती है, फरमाया अल्लाह खुलूफ फमिस साइम अतियब इंदल्लाह मिन रीहिल मिस्क, फरमाते हैं अल्लाह ये जो स्मेल है ना, ये मुझे रीह मिस्क कस्तूरी से ज्यादा महबूब है। रब चाहते हैं कि ये हो, अजा के जी नहीं छी नहीं 8 गिलास पी समय। तो ये हमें पीने में भी कमी रखनी चाहिए, खाने में भी कमी रखनी चाहिए, और अफतारी के वक्त भी। मैंने बाद बंदों को देखे वो अफतारी करते ही पानी से, ना बाबा आप खाने वाली चीज़ से अफतारी करें। क्यों? आपने पानी पर जोर लगा लिया ना, आपकी तरावी ठीक नहीं अदा हो सकेगी। आप पी लें पानी, आपकी तरावी या नमाज इशा की चली जाएगी या सुस्ती में तुसा अल्लाह में बैठे रहो, सो इमाम रकू करे तो चलो अल्लाह अकबर रल बजा, हमारी ये तरतीबें बनेंगी। तो हम फिर जब पानी ज़्यादा पियेंगे अफतारी में हमारी तरावी ने, आप पानी पिए तरतीब से पिए अफतारी के बाद, ज़्यादा उस वक्त पीने के बजाय सहरी के तरावी के बाद पी लें, थोड़ा कम तरतीब रखें ताकि आपकी तरावी बरकत वाली हो जाए, क़यामुल लैल हो सके आपका। तो इसमें खाने पीने में भी कमी रखनी चाहिए, और इसके साथ अहले खाना की जहन साजी भी करती रहनी चाहिए। अहले खाना की जहन साजी रोज़ाना की बुनियाद पर कि रोज़े का ये सवाब है, ये अजर है, ये इसकी आसान तरतीब आपको बताऊँ। फ़ज़ाइल अमाल हर घर में तकरीबन मौजूद है। हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह की उर्दू में हदीस पाक की एक ज़खीरे को जमा कर दिया गया, हदीसों का समंदर मौजूद है। हर सफ़े पे 15-20-30 हदीसें, एक हदीस में आते एक हदीस में आते एक हदीस में आते, यूँ करके हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह ने एक ज़खीरा जमा कर दिया। इसकी एक छोटा हिस्सा है जिसे कहते हैं फ़ज़ाइल रमज़ान, ये ले लें या पूरी फ़ज़ाइल माल रख लें, उससे फ़ज़ाइल रमज़ान की घर में आप देख लें भी इतनी हदीसें हैं, 30 है ना, रोज़ाना एक हदीस पढ़ के एक सफ़े की सुना दूँगा, तो ये तरगीब भी रहेगी और रोज़ा रखने का मज़ा भी आएगा बंदे को। अब बंदे के सामने फ़ज़ाइल हो ना, फिर अमल करते हैं बंदे को अच्छा भी लगता है। मैंने देखा है उम्रों के सफ़र पे लोग जाते हैं, फ़ज़ाइल सामने नहीं होते, वो कहते हैं जल्दी जल्दी 7 चक्कर मारा थे होटल इवान के सामने। मैंने खुद देखा एक बंदा कह रहा था जल्दी जल्दी ना मरणा कड्ढा, ये लफ्ज़ कह रहा है जल्दी जल्दी ये तवाफ़ से फारिग हो जाए, मैंने होटल में सोना, मैं थका हुआ हूँ। हालाँकि एक कदम पर 500 साल जहन्नम से दूरी है,
एक कदम पे। बेहतर है कि हम लंबे से लंबा चक्कर रखें ताकि मैं जहन्नम से जितना ज्यादा दूर हो सकूं, लेकिन एक बंदे के सामने फजाइल है ही नहीं तो यो कुछ आपसे भी जान छोड़ा साथ फेरे मारा तो मैं सामप यही कहेगा ना। फजाइल सामने नहीं हो तो बंदे को इबादत का मजा नहीं है, तो फजाइल सामने होने चाहिए। फजाइल रमजान लेकर घर में इसके लिए आप बड़े बेटे को कह दें, बड़ी बेटी को कह दें, या खुद पढ़ें या घर वाले को कह दें भी 5 मिनट इसकी तालीम होगी, आप बैठ जाएं, आप देखें कि रमज़ान गुजरता कैसे है। अल्लाह की कसम जो इसमें बंदे को फ़ायदा होता है। और इसके साथ कैलूला करना सीखें दोपहर के वक्त, जोहर के बाद कर लें या जोहर से, जोहर से पहले। असल में तो ये है गर्मियों में जब जोहर लेट होती है, जोहर से पहले पहले 15 मिनट क्यों ना सोना हो कैलूला, ये होना चाहिए। इससे क्या फ़ायदा है? हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हफ्सा इससे तहज्जुद में उठने में फ़ायदा मिलता है, उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा। तो क़यामुल लैल मजबूत कर रहे हैं ना, तो कैलूले की 15 मिनट की नींद हो। लेकिन हो, मैंने एक वीडियो देखी है, इंजीनियर सारे बैठे हुए हैं, ये चाइना की बात है, दोपहर का वक्त हुआ ना तो उनको 5 से 10 मिनट सोने के लिए टाइम मिलते हैं, जो वो अपना कंप्यूटर बंद करके उस पर लेट जाते हैं। ये गैर कौमों ने अपना लिया है और असा से बैठे हैं। खैर ऐसा को नबी बशकवेसी ऐसा आशिक है, हमने ये तरीका रसूलुल्लाह का नहीं देख लो। बाबा बख्शिश मिलनी है, सिफारिश मिलनी है, लेकिन अपना मुकाला तो ना हो ना ऐसा ना, हम तो कुछ करके जाएं। तो ये चीज़ भी साथ रखें। और इसके साथ नींद के औकात इस महीने में कम से कम रखें, बस ये 6 घंटे जो सुन्नत है ना, या 8 घंटे मेडिकल की है, बस इसी के हद तक रहें, ज़्यादा नींद ना बढ़ाएं। बंदा रोज़ा रखता है तो फजल ले चादर तान के साम पोसी, हाँ साहब जुम्मे जाली मस्जिद 3 बजे नमाज पढ़ सुनते हैं मान चलते, हम ये लोग हैं। तो हमें नींद कम रखनी चाहिए ताकि इबादत में वक़्त गुजरे, तिलावत में वक़्त गुजरे। सवाब आपको यकीनन मिलेगा चाहे नींद आप रोज़ा रख के सो जाएं, लेकिन उस तरतीब पर रमज़ान नहीं गुजरेगा जिस तरतीब पर शरीयत हमें गुजारने का हुक्म कहती, जो शरीयत का मिजाज है। लिहाजा हमें नींद के मामलात भी देखने चाहिए, अखलाक की दुरुस्तगी भी हो, वरना रोज़ा रख के बंदा अगे ही भुक्का तसा खड़ोता हुआ तो छिता थिया खड़ा होता है। फिर भी हमें थोड़ी नरमी रखनी चाहिए, अखलाक के मामलात भी थोड़ा देखें, दूसरे का भी रोज़ा है ये भी समझें, सिर्फ ये ना समझे एक को भुक्का मैं खड़ोता मैं पानी नहीं पीता। अभी मुझे भाई सब कह रहे थे अगले जुम्मे से ठंडा पानी होना चाहिए, भाई ने कहा हे पिछो एक को जुम्मा पानी पीवन दा। तो इसीलिए आप देखें ना, हमें भी अखलाक थोड़ी रखना होगा, अखलाक में मामलात चलाएँगे बिल्कुल बेहतर होगा। हाँ ठीक बोलना है तो बोलें वरना न बोलें, झूठ गलत बद अखलाकी इल्ज़ाम बोहतान गिले शिकवे ये रोज़े को ऐसे फाड़ देते हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जैसे खंजर मारो ढाल फट जाती है, ढाल फट जाएगी ना। तो इसकी तरतीब भी ऐसे होगी। और जो फारग वक्त हो, वजीफ़ा पढ़ना है तो पढ़ें वरना दुआ के लिए हाथ उठा लें, ज़रूरी नहीं है हम नमाज में जाके मस्जिद में दुआएँ मांगेंगे, बैठे हुए बंदा हाथ उठा लें जब भी याद है। जब बंदे के जिस्म ऐसे कांटे कांटे हो रहा होता है ना, इस वक्त ये कबूलियत का असर होता है, आप उस वक्त हाथ उठाएं और अल्लाह से मांगें ना, ये फरिश्तों की माइयत बंदे को रमज़ान में नसीब हो रही होती है, बंदे की आंख में अचानक आंसू आ जाए, अल्लाह की याद आ जाए, आखरत की याद आ जाए, ये वक्त को कीमती बनाएं और हाथ उठाएं। हाथ नहीं उठा सकते आप मजमे में तो दिल में अल्लाह से दुआ शुरू कर दें, अल्लाह को हाथ उठाने की जरूरत नहीं है, अल्लाह आपके दिल को देख रहा है। तो उस वक्त दुआओं का कसरत से अहतमाम होना चाहिए, और रोज़े की मसाइल से वाकफियत भी होनी चाहिए। नहीं मौली साहब यहीं थी कि हूँ डसो कफारा आसी या ना आसी, कज़ा आएगी या नहीं आएगी, ये मसाइल भी हमें मालूम होने चाहिए। मसाइल रमज़ान छोटी सी किताब, हज़रत मौलाना अशरफ अली साहब ने इस पर रिसाला लिख दिया है, हज़रत मौलाना अलाउद्दीन साहब रहमतुल्लाह के मदरसे से छपा हुआ है, मसाइल रमज़ान ले लें। नहीं तो मालूमात कर लिया करें ना, रोज़ाना के दर्स में उलमा के पास बंदा बैठ के पूछ लिया करें, तो मसाइल भी पता होना चाहिए ताकि उससे मेरे रोज़े सही तरीके से हैं। सिगरेट और ये नस्वार जो है इससे रोज़ा टूट जाता है, इसलिए जहन में रखें कि ये आप इसकी तरतीबें कम अज़ कम रमज़ान में तो छोड़ दें, वरना सिगरेट आले हुक्के आले में नालू रख के बैठे होते हैं मौली गोला बजावे सही। तो ये इस महीने में थोड़ा छोड़ने की आदत रखेंगे ना, बाकी महीने में भी अल्लाह पाक करम फरमाएगा। एक बंदे ने मुझे कहा धुएँ से रोज़ा टूटता है, मैं बट्ठे धोते सारी बार काम करें था ऊँ धूना रोज़ा नहीं त्रुटता, ये सिगरेट से धूना रोज़ा त्रुटता, इन्हें नहीं त्रुटता मौली साहब, इन्हें मौलवी कुराड़ की थी पैर, मैं कह हुक्का पीता कर खाली सिगरेट छोटी शह है। आप मुफ्ती बन के बैठे हुए हैं दुनिया में, मैंने खुद एक आदमी को नस्वार रखते हुए देखा रोज़े में, उन्हें कहा मौलवी ऐसे गलत करते हैं, कोई इन्हें नहीं त्रुटता, ए मैं रखा मेरा त्रुट गया रोज़ा।
तो ये इसमें उलमा से झगड़े नहीं, वो आपका ईमान बचाना चाहते हैं, आपको मसाइल बताते हैं, वरना मौलविया तो कोई बन्ना डिंगा नहीं भाई मेरी ज़मीन पर कब्जा की तो, वो आपको मसला समझा रहा है। इसलिए ये भी देखें, और इसके साथ तौबा में जल्दी, जो गुनाह याद है फौरन तौबा, अल्लाह मुझसे गलती होगी अल्लाह माफ़ कर, तौबा में जल्दी जितनी होगी, क्योंकि पहले 10 दिन ये रहमत उतरती रहती है, दूसरे 10 दिन ये मगफरत की ऐलान होते हैं, और तीसरे 10 दिनों में उन बंदों का नाम जहन्नम से मिटा दिया जाता है जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होती है। तो तौबा में जल्दी, गलती होगी फौरन माफी, गलती होगी माफी। माफी मांगना इसलिए नहीं होता कि हम दूसरे से डरते हैं, बल्कि हमें रिश्ते के तकद्दस का ख्याल है। माफी मांगने का मतलब मुझे उस ताल्लुक का एहसास है। तो इसके लिए तौबा में जल्दी, और दिल को अल्लाह के लिए कुछ टाइम फारग किया करें, कम अज़ कम 5 मिनट, ज़्यादा आप जितना टाइम रखें, कम अज़ कम 5 मिनट तन्हाई में बैठें, जहाँ कोई मोबाइल ना हो, कोई इंटरनेट ना हो, कोई साथी ना हो, कोई दोस्त ना, अलहदा बैठे और अपने आंखें झुकाएं और दिल से देखें कि अगर मुझे इस वक्त मौत आ गई तो मैं कब्र में अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, क्या मैं जवाब देने की पोजिशन में हूँ। हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, नहीं है तो फिक्र करके अपनी तरतीब तब्दील कर लें। कम अज़ कम 5 मिनट आप बैठें, मैं 5 मिनट में शायद सखावत कर रहा हूँ, आप 2 मिनट की यह तरतीब तन्हाई में बैठ कर देखें ना, ज़िंदगी बदल जाती है, ज़िंदगी बदल जाती है। 24 घंटे इनमें से 23 घंटे 55 मिनट अपने पास रखें, 5 मिनट तन्हाई अल्लाह को देना, देखें आपको खलवत में बैठने का मज़ा आएगा। मैंने एक बंदे को गुनाहों की तौबा पर इस तरीके से उसकी तौबा कराई और ये उसे नुस्खा दिया, तो उसके लफ्ज़ हैं, बड़ी उम्र के बंदे, मुझे कहते हैं मुफ्ती साहब चस आ गई, अल्लाह की कसम 5 मिनट क्या बात है, तुझे तो थोड़ा टाइमलेस है। तो ये तरतीब आप रमज़ान में बहुत अच्छे से कर सकते, और इसके साथ सारे कामों में नीयत अच्छी होनी चाहिए, अच्छी नीयत के साथ। एक सहाबी आए, उन्होंने किला ज़मीन में गाड़ दिया था, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम से आकर पूछा, यार सलाम मुझे सवाब मिलेगा, कोई बंदा आएगा मुसाफिर आएगा अपना घोड़ा बांधेगा अपनी सवारी, फरमाया सवाब मिलेगा। ये अभी बैठे हुए हैं कि एक और आया, उसने वही किला उखेड़ा हुआ था, वो किसी और जगह से आ रहा था, इन दोनों को एक दूसरे का पता नहीं था। अब ये बहुत परेशान है कि जो मैं लगा के आऊँ ये उखेड़ क्या है। उन्होंने कहा यार फलां जगह से आ रहा था, किला तो लगा हुआ था लेकिन रास्ते में था, तो मैंने कहा किसी को चोट लगेगी, ठुड्डा आएगा, किसी को तकलीफ होगी, तो मैं निकाल के लाएं उसको किसी अच्छी जगह लगा दें, मुझे सवाब मिलेगा। फरमाया तुझे भी मिलेगा। ये नीयत की दुरुस्तगी है, तो नीयत के दुरुस्तगी के साथ होना फिर मसला नहीं है। और आखिरी गुजारिश, ये इन तमाम उमूर की दूसरे को दावत भी दें, दूसरे भाई को समझाएं भी, इत्तला, ये सिर्फ अपने तक न रखें, आपकी जिम्मेदारी है आपके घर तक बताना। जो शादीशुदा है बीवी इसकी जिम्मेदारी है, बच्चे इसकी जिम्मेदारी हैं, और जो गैर शादीशुदा है वो अपनी बहना जी को जाकर बताएं, अपने भाई को बताएं, अम्मी को बताएं। उन औरतों पे जुम्मा वाजिब नहीं है, वो जुम्मा पढ़ने नहीं आ रही, अल्लाह ने उनको पैकेज दिया हुआ है, घर में जोहर पढ़ेंगे। जो हम यहाँ पढ़ के गए हैं असा बकरीद पे कम आवना है, हमने ये मसला नहीं बताना, हमने घर जाकर ये नहीं बताना, हम बताएंगे खुदा की कसम खा के कह रहा हूँ हमारे घर का माहौल दीनी होगा। तू ऐसे कर रही है ये बातें खत्म हो जाएंगी, तुझे नहीं पता ये बात खत्म हो जाएगी, बाबा अवेयरनेस तुमने देनी है, बात तुमने जा उनका हक है। सहाबा कराम हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के पास आते, जो मसाइल सुनते वो घर वालों को जाकर समझाते, बहरा वर्क कराते, रोशनास कराते, बताते उनको ये हमारी जिम्मेदारी, हम बता। हाँ डंडा ना उठाएं, आपकी बड़ी बहन है वो आपकी बात नहीं मानती थी, डंडा चाह के बहती, डंडे उठाने की बात नहीं, बाबा आप एडमिनिस्ट्रेटर नहीं है, आपने मसला बताना है, मनवाना नहीं है, आपने तरगीब देनी है, आपने समझाना है। हम खुद के 1000 गुनाहों के बावजूद अपने से प्यार करते हैं और दूसरे के 1 गुनाह से उस पर नफरत करना शुरू कर देते हैं, यूं नहीं है कि अपनी गलतियों का वकील और दूसरे गलतियों का जज बन जाओ। हमें थोड़ी सी मामलात भी देखने चाहिए, करेंगे इंशाल्लाह। ये चंद चीज़ें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की है बतौर मुज़ाकरा, ताकि हम भी इस पर अमल करें, आप भी अमल करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, आप लेकर आगे फैलाएँ। अगर आपको ये सारी बातें याद न रही हो ना, तो मेरा ये गुफ्तगू बराह रास्त नशर हो रही है। फैंस ऑफ मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी लिखे, आपको पेज पर उससे शेयर कर लें, ठीक है, लेकिन रमज़ान से पहले पहले तक या डाउनलोड करके रख दें, वरना तुझे आग सो बितारे बयान सुनने वास्ते में वाई फाई ऑन किया हो आई तो और 4 काम भी साथ हो जाएंगे, इसीलिए डाउनलोड करके रख लें तो बेहतर है। नेट के ज़रिए से लाइव के मामलात से 100% बंदे को घुमाने के मैं बच जाऊँगा तो बच जाए, वरना मैंने आम हालात में ये बात की है, वरना किसी के मसाइल इंटरनेट से वाबस्ता हूँ, उनके अपने मामलात हों, बाकी जैसे है तो वो तो रख सकता है, लेकिन ज़रूरत की हद तक। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह व आख़िर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।